लेट्स सी कि जब एयरवे में ऑब्स्ट्रक्शन होता है तो क्या क्या तरीके के साउंड्स आते हैं। सो पहले अगर नेज़ल कैविटी में अगर हमारा ऑब्स्ट्रक्शन होता है तो जो आवाज़ आता है दैट्स अ लो पिच साउंड और उसको हम लोग स्टीरटॉर कहते हैं। नेक्स्ट इज़ कि हमारा स्ट्राइडॉर कहाँ से कहाँ तक होता है। सो अगर ऑब्स्ट्रक्शन एपिग्लॉटिस से लेकर के सेकेंडरी ब्रोंकाई तक है देन हमारा जो आवाज़ सुनाई पड़ेगा दैट इज़ अ हाई पिच साउंड जिसको हम लोग स्ट्राइडॉर कहते हैं। नाउ दैट वाज स्ट्राइडॉर। हमें अगर लोकेट करना है कि स्ट्राइडॉर तो आ रहा है तो हमारा ऑब्स्ट्रक्शन किधर पे है ये लोकेट करना है, तो हम लोग कैसे एक्जैक्टली लोकेट करेंगे कि किधर पे स्ट्राइडॉर है। तो वो हम लोग देखेंगे कि पेशेंट का इंस्पिरेटरी स्ट्राइडॉर है, बाईफेजिक है, यानी कि इंस्पिरेशन एज वेल एज एक्सपीरेशन दोनों में ही स्ट्राइडॉर है, या फिर एक्सपीरेटरी स्ट्राइडॉर है। तो उससे हम लोग एक्जैक्टली लोकेट कर सकते हैं कि ये जो ऑब्स्ट्रक्शन हुआ है वो किधर पे हुआ है। ठीक है, तो अगर हमारा बेसिकली अगर पैथोलॉजी इज एपीग्लॉटिस एज वेल एज ग्लॉटिस में पैथोलॉजी है तब हमारा केवल इंस्पायर करते समय वो स्ट्राइडॉर सुनाई देगा। राइट नाउ अगर हमारा पैथोलॉजी जो है वो ग्लॉटिस एज वेल एज सब ग्लॉटिस दोनों जगह में दोनों में से किसी में भी अगर हमारा पैथोलॉजी है तो बाईफेजिक स्ट्राइडॉर सुनाई देगा, यानी कि इंस्पिरेटरी एज वेल एज एक्सपिरेटरी दोनों समय। नाउ अगर हमारा पैथोलॉजी जो है वो ट्रेकिया से लेकर के सेकेंडरी ब्रोंक्यूल तक है तब हमारा केवल एक्सपायर करते समय स्ट्राइडॉर सुनाई देगा। नाउ अब अगर हमारा ऑब्स्ट्रक्शन सेकेंडरी ब्रोंक्यूल के बाद है यानी कि टर्शरी ब्रोंक्यूल ब्रोंकाई से लेकर के ब्रोंक्यूल्स तक है तो हमें वीज सुनाई देगा। वीज भी एक हाई पिच साउंड है जो कि सीओपीडी, एज्मा, ब्रोंकाइटिस, एलर्जिक राइनाइटिस या फिर फॉरेन बॉडी ऑब्स्ट्रक्शन में सुनाई दे सकता है। तो वीज देखते कैसे सुनाई पड़ता है। सो दैट वॉज वीज। नाउ हम लोग स्ट्राइडॉर पे पूरा फोकस करते हैं। ठीक है, नाउ ये जो इंस्पिरेटरी स्ट्राइडॉर होता है यानी कि सब ग्लॉट सुप्रा ग्लॉटिस एंड ग्लॉटिस में जो होता है वो होता किस कारण से, तो उसका मैकेनिज्म समझाने के लिए देयर इज अ प्रिंसिपल नोन एज बर्नौलीज थ्योरम। इसमें क्या होता है ना कि सिंस सुप्रा ग्लॉटिस एंड ग्लॉटिस जो है उसमें ऑब्स्ट्रक्शन होने की वजह से जो एयरवे वो नैरो हो जाएगा। जैसे ही नैरो हो जाता है तो एयर का वेलोसिटी बढ़ जाता है और प्रेशर कम हो जाता है। प्रेशर कम, नेगेटिव प्रेशर जैसे ही हो जाएगा तो वो पुल करेगा सराउंडिंग स्ट्रक्चर को अपनी तरफ, तो अपनी तरफ पुल करेगा तो ऑब्स्ट्रक्शन और ज़्यादा बढ़ेगा। इसलिए ये बस इंस्पिरेशन के समय ही हमें सुनाई देता है। ठीक है, ना बाईफेजिक स्ट्राइडर जो है ये ना ग्लॉटिस दोनों में ओवरलैप करता है। ग्लॉटिस में इंस्पिरेटरी भी हो सकता है, बाईफेजिक भी होता है। तो बाईफेजिक ग्लॉटिस से सब ग्लॉटिक या फिर सर्वाइकल ट्रेकिया तक होता है। इसका क्या मैकेनिज्म है कि क्रिकॉइड जो होता है वो एक कंप्लीट रिंग होता है, तो वो अनअफेक्टेड होता है कि हम लोग इंस्पायर कर रहे हैं कि एक्सपायर कर रहे हैं, तो दोनों ही समय हमें स्ट्राइडर सुनाई देगा। एंड एक्सपीरेटरी स्ट्राइडर जो होता है वो ट्रेकिया से लेकर के सेकेंडरी ब्रोंकाई तक होता है। तो ये क्यों होता है, क्योंकि एक्सपीरेशन के समय लंग्स का प्रेशर बढ़ता है और ऑब्स्ट्रक्शन भी बढ़ता है। ना लेट्स सी सुप्राग्लॉटिक ऑब्स्ट्रक्शन देखते हैं हम लोग। तो सुप्राग्लॉटिक ऑब्स्ट्रक्शन में क्या होता है, पहला तो जो स्ट्राइडर सुनाई देगा दैट विल बी इंस्पिरेटरी स्ट्राइडर ओनली। नाउ दिस इज एपिग्लॉटिस, दिस इज वोकल कॉर्ड्स, वी कैन सी इट हियर। नाउ इसमें क्या होता है कि कुछ फीचर्स हम लोग देख लेते हैं। इसमें क्या होता है, सुप्राग्लॉटिस जो ऑब्स्ट्रक्शन होता है जिसकी वजह से इंस्पिरेटरी स्ट्राइडर देखने को मिलता है, उसमें क्या होता है कि सीवियरिटी ऑफ स्ट्राइडर जो होता है वो चेंज करता है पोजीशन के साथ। कैसे, अगर ना ये जो एपिग्लॉटिस होता है ये आगे की तरफ में होता है। सो पेशेंट अगर आगे की तरफ बेंड करेगा तो ये एपिग्लॉटिस है, ये आगे की तरफ ही जाएगा। सो बेसिकली एयरवे जो है और ज़्यादा पेटेंट हो जाएगा, ऑब्स्ट्रक्शन कम हो जाएगा, स्ट्राइडर भी कम हो जाएगा। बट अगर पेशेंट सुपाइन लेटता है तो क्या होगा कि ये जो एपिग्लॉटिस है, एडिमेटस एपिग्लॉटिस, ये फॉल कर जाएगा और क्या करेगा, इस एयरवे को क्लोज कर देगा, लैरिंजियल इनलेट को। तो ऑब्स्ट्रक्शन बढ़ जाएगा और स्ट्राइडर भी बढ़ जाएगा। इसी तरीके से पोजिशनल वेरिएशन केवल सुप्राग्लॉटिक्स ऑब्स्ट्रक्शन में देखने को मिलता है। नाउ क्या होगा कि फिर पेशेंट को डिस्फेजिया होगा, खाना खाने में पेन होगा, एंड रूलिंग ऑफ सलाइवा होगा क्योंकि पेशेंट घोटना नहीं चाहेगा अपने सलाइवा को। स्पीच एंड क्राई विल बी अनअफेक्टेड क्योंकि उसके लिए वोकल कॉर्ड में अफेक्ट होना जरूरी है। एंड दिस इज सुप्राग्लॉटिक पैथोलॉजी। दो कंडीशन जो इसमें देखने को मिलता है, फर्स्ट इज इन्फेक्शियस जो कि अक्यूट एपिग्लोटाइटिस में देखने को मिलेगा, एंड सेकेंड इज कंजेनाइटल लैरिंगोमलेशिया में देख सकते हैं। तो देखते हैं ये क्या होते हैं। सो दिस इज अक्यूट एपिग्लोटाइटिस जिसको सुप्राग्लॉटिक लैरेंजाइटिस भी कहते हैं। इसका कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म इज स्ट्रेप्टोकोकस। एसएचएम से हम लोग 3 ऑर्गेनिज्म याद कर सकते हैं, स्ट्रेप्टोकोकस, हीमोफाइलस इन्फ्लुएंजा, मोरिक्सिला कैटेरालिस। एज ग्रुप है 2 to 8 ईयर्स, बहुत कॉमन होता है। नाउ ऑनसेट अक्यूट ही होता है। क्लिनिकल फीचर्स में हमें क्या देखने को मिलेगा, सो बच्चा जो है ना इसको फीवर आएगा क्योंकि अक्यूट एपिग्लोटाइटिस ऑर्गेनिज्म से हुआ है, बैक्टीरियल ऑर्गेनिज्म है, तो दैट विल कॉज फीवर। देन स्ट्राइडर जो देखने को मिलेगा दैट विल बी इंस्पिरेटरी, पोजिशनल वेरिएशन होगा स्ट्राइडर में। स्पीच या क्राई एकदम नॉर्मल होगा क्योंकि वोकल कॉर्ड्स आर अनअफेक्टेड। ना ओडाइनोफेजिया देखने को मिलेगा, ड्रूलिंग ऑफ सलाइवा देखने को मिलेगा। बच्चा कैसे बैठेगा, इस तरीके से ट्राइपॉड पोजीशन में बैठेगा, थोड़ा बेंड फॉरवर्ड होगा, टॉक्सिक लुक होगा उसके चेहरे पे, सपोर्ट करेगा दोनों अपने हाथों से अपने पोजीशन को। ना जब हम लोग एक्सरे करेंगे तो हमें ये थंब साइन देखने को मिलेगा अक्यूट एपिग्लोटाइटिस में, विच इज ड्यू टू स्वोलन एपिग्लोटाइटिस।
ना अडल्ट में हम लोग जब फाइबर ऑप्टिक लैरिंगोस्कोपी करेंगे तो चेरी अपीयरेंस हमें देखने को मिलेगा एपिग्लॉटिस का। डायग्नोस्टिक साइन है, बस अडल्ट में करते हैं, बच्चों में हम लोग ये नहीं करते फाइबर ऑप्टिक, इनडायरेक्ट फाइबर ऑप्टिक। सो इसमें देखने को क्या मिल रहा है, चेरी रेड अपीयरेंस लैरिंग, दिस इज एपिग्लॉटिस, रेड है, कंजस्टेड है, एडिमेटस एपिग्लॉटिस। इसका ट्रीटमेंट क्या करेंगे, बच्चों में तो तुरंत इंट्यूबेट करेंगे, एयरवे को सिक्योर करने के लिए एंटीबायोटिक देंगे अगेंस्ट स्ट्रेप्टोकॉकस, हाइड्रेशन मेंटेन करेंगे, स्टीरॉयड देंगे ताकि इन्फ्लेमेशन कम हो, देन एड्रेनलिन नेबुलाइजेशन देंगे एडिमा को कम करने के लिए। ना लेट्स सी सेकंड कंडीशन जो कि एपिग्लॉटिस की वजह से होता है, दैट इज नोन एज लैरिंगोमलेशिया। एक कंजेनाइटल डिसीज है, इसको कंजेनाइटल लैरिंजियल स्ट्राइडोर भी कहते हैं। ये प्रेजेंट करता है बर्थ में या फिर थोड़ा सा लेट हो। इसका क्लिनिकल फीचर होता है स्ट्राइडोर होगा जो कि इंस्पिरेटरी टाइप होगा। सुपाइन बच्चा सोएगा तो ज़्यादा वर्स हो जाएगा, खेलेगा तब हो जाएगा, क्राई करेगा तब हो जाएगा। पर प्रोन अगर सोएगा यानी पेट के बल सोएगा तो उसका ये जो स्ट्राइडोर है डिसअपियर हो जाएगा और डिक्रीज करेगा वाइल स्लीपिंग। नाउ ओडाइनोफेजिया एंड साइंस ऑफ रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस और साइनोसिस इसमें एब्सेंट होता है, ठीक है, यही चीज़ नोट करना है, ठीक है। इसमें ओडाइनोफेजिया नहीं होगा, रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस साइनोसिस ये दोनों नहीं होगा। नाउ इन्वेस्टिगेशन में हम लोग ये देख सकते हैं, अगर हम लोग फाइबर ऑप्टिक लैरिंगोस्कोपी करते हैं यानी डायरेक्ट लैरिंगोस्कोपी भी कर सकते हैं, तो हमें क्या दिखेगा, 3 चीज़ें हमें देखना है, दिस इज नॉर्मल एपिग्लॉटिस, दिस इज अब नॉर्मल। तो इसमें हम लोग देख सकते हैं कि ये जो एपिग्लॉटिस है ये एनलार्ज हो गया, कर्ल अप हो गया, ओमेगा साइन दिख रहा है, ये ओमेगा जैसा बना हुआ है एपिग्लॉटिस। दूसरा क्या है, एरी एपिग्लॉटिक फोल्ड जो होता है, ये वाली फोल्ड जो है वो शॉर्ट एंड फ्लॉपी हो गया है पैथोलॉजी में। और एरिटिनॉइड बोन जो है दैट इज एनलार्ज्ड। इसका मैनेजमेंट हम कैसे करेंगे, मैनेजमेंट में हमें कंजर्वेटिव देना है, ये रिजॉल्व कर जाएगा बाय 2 years, कुछ नहीं, बस हमें वेट एंड वॉच करना है। एंड देन सुप्रा ग्लॉटोप्लास्टी कर सकते हैं इफ परसिस्टेंट ड्यू टू एक्सेसिव लैक्स टिश्यू। नाउ लेट्स सी ग्लॉटिक ऑब्स्ट्रक्शन में क्या होता है कि ग्लॉटिस का अगर ऑब्स्ट्रक्शन है तो हम लोगों ने पहले भी देखा था कि ये इंस्पिरेटरी, ग्लॉटिस मतलब हो गया वोकल कॉर्ड को ही बोल रहे हैं, तो इंस्पिरेटरी या फिर बाईफेजिक स्ट्राइडोर देखने को मिलेगा। नाउ ग्लॉटिस ऑब्स्ट्रक्शन में होर्सनेस ऑफ द वॉइस जो होता है ये मेन फीचर होता है, और डिस्फोनिया, ठीक है, क्योंकि वोकल कॉर्ड जो है वॉइस प्रोड्यूस करता है तो होर्सनेस मिलेगा। बाकी स्ट्राइडोर पोजीशन चेंज से बिल्कुल नहीं मिलेगा क्योंकि वो एपिग्लॉटिस की वजह से होता है। हियर एपिग्लॉटिस इज अनअफेक्टेड, कोई भी डिस्फेजिया, रूलिंग ऑफ सलाइवा कुछ नहीं मिलने वाला है। ना क्या कंडीशंस होता है जो वोकल कॉर्ड से या फिर ग्लॉटिक ऑब्स्ट्रक्शन से स्ट्राइडोर प्रोड्यूस करेगा, तो इट इज़ क्रूप जो कि एक इन्फेक्शियस कॉज है। ना लैरिंजियल टीबी, लैरिंजियल वेब एंड लेट्स सी क्रूप जिसको लैरिंगो ट्रेकियो ब्रोंकाइटिस भी कहते हैं, मोस्ट कॉमन कॉज है एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन का बच्चों में। सो इसमें क्या होता है कि बेसिकली द कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म इज पैरा इन्फ्लुएंजा वायरस, और जो एज ग्रुप अफेक्ट करता है वो छोटे बच्चों को करता है, 6 months से लेकर 3 year वाले बच्चों को अफेक्ट करता है ग्रुप, यूजुअली बॉयज़ में। तो होता कैसे है कि ग्रेजुअल ऑनसेट है, पहले अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन होगा, वायरस पैरा इन्फ्लुएंजा वायरस आकर के अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन कराएगा, फिर वॉइस में होर्सनेस आएगा, फिर कफ होगा बच्चे को, उसके बाद स्ट्राइडोर आना शुरू होगा। ग्रुप में पहले वोकल कॉर्ड्स इन्वॉल्व होता है तो होर्सनेस आता है और इंस्पिरेटरी स्ट्राइडोर आता है इनिशियली, फिर क्या होता है कि सब ग्लॉटिस भी इन्वॉल्व होने लग जाता है, सब ग्लॉटिस इन्वॉल्व होता है जिसकी वजह से क्या होता है कि एक्सपिरेटरी स्ट्राइडोर भी आने लग जाता है बाद में। तो बेसिकली बाईफिजिक स्ट्राइडोर हो जाएगा लेटर ऑन, शुरू में इंस्पिरेटरी स्ट्राइडोर की तरह शुरू होगा। इसका क्लासिक साइन इज कि बार्किंग कफ होगा, जैसे कुत्ता भौंकता है उस तरीके से, या सील लाइक कफ या ब्रासी कफ कहा जाता है, बिकॉज सब ग्लॉटिक एडिमा हो रहा है बच्चे में। अब अगर हम लोग इन्वेस्टिगेशन करवाते हैं तो एक्सरे में हमें स्टीपल साइन दिखेगा, ये हमें बेसिकली जो दिख रहा है पेंसिल टिप अपीयरेंस जो हमें दिख रहा है, ये डायग्नोस्टिक साइन होता है एपीव्यू में। इसमें हमें पता चल रहा है सब ग्लॉटिक स्टीनोसिस कितना ज़्यादा हो गया यहाँ पे, इसलिए ये पेंसिल टिप की तरह या फिर स्टीपल साइन बन जाता है। हम ट्रीटमेंट में सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट देंगे जब बच्चा जल्दी प्रेजेंट करेगा हॉस्पिटल में। देन डेफिनेटिव ट्रीटमेंट इसकी स्टीरॉयड देना है, तो वो सब ग्लॉटिक एडिमा जो यहाँ पे हो रखा है वो कम करेगा, और एड्रेनालिन का नेबुलाइजेशन देंगे। देन इसमें हेलॉक्स देते हैं, हेलॉक्स इज हीलियम 70% एंड ऑक्सीजन 30 का रेशियो में हम लोग देते हैं। देन हाइड्रेशन बच्चे को देंगे एंड ह्यूमिडिफिकेशन देंगे। सेकेंड कंडीशन इज लैरिंजियल ट्यूबरकुलोसिस, ये मोस्ट कॉमन ग्रैन्युलोमैटिस कंडीशन होता है लैरिंग्स का, ये अकर करता है सेकेंडरी टू पल्मोनरी टीबी। इसका क्लिनिकल फीचर्स देखने में बच्चे को पहले तो जनरलाइज्ड होगा, फीवर आएगा, वेट लॉस होगा, कफ आएगा। लोकली अगर हम लोग देखेंगे तो पेनफुल कंडीशन होता है इसमें क्या हुआ है कि हमारा जो एपिग्लॉटिस है, ये वाली एपिग्लॉटिस है, तो ये स्वॉलन हो गई है और सूडो एडिमा हो गया है। क्यों? क्योंकि ग्रैन्युलोमाइटिस इन्फिल्ट्रेशन ऑफ एपिग्लॉटिस हुआ है, इसलिए सूडो एडिमा हुआ है, ठीक है। इसको हम लोग टर्बन एपिग्लॉटिस कहते हैं, वो पंजाबी लोग पगड़ी नहीं लगाते उस तरीके का, टर्बन एपिग्लॉटिस, क्योंकि स्वॉलन हो गया एपिग्लॉटिस। सेकेंड इज कि हम लोग वोकल कॉर्ड देखेंगे तो ऐसा लगेगा कि माउस निबल्ड वोकल कॉर्ड है क्योंकि अल्सर हो गया है वो वोकल कॉर्ड में। और तीसरा हम लोग जब एरिटिनॉइड, यहाँ पे ये वाला एरिटिनॉइड है, ये एरिटिनॉइड को हम लोग जब देख रहे हैं तो मैमुलेटेड एरिटिनॉइड दिख रहा है क्योंकि स्वोलन हो गया एरिटिनॉइड। ये पहले पोस्टीरियर पार्ट ऑफ द लैरिंग्स को पहले अफेक्ट करता है, यानी पहले एरिटिनॉइड अफेक्ट होता है, उसके बाद एंटीरियर पार्ट अफेक्ट होता है। इन्वेस्टिगेशन में हम लोग बायोप्सी करेंगे और ट्रीटमेंट में एंटी ट्यूबरकुलोसिस ड्रग्स दे देंगे। नाउ द थर्ड कंडीशन इज नोन एज लैरिंजियल वेब। तो इसमें क्या हुआ है, एंटीरियर पार्ट में वेब फॉर्म हो गया है। इसका कॉज क्या होता है, इनकम्प्लीट रीकैनलाइजेशन ऑफ लैरिंग्स ड्यूरिंग डेवलपमेंट की वजह से ये वेब फॉर्म हो गया है। साइट इज एंटीरियर ग्लॉटिस में हुआ है
एंड बच्चे को एफोनिया और स्ट्राइडोर शुरू में इंस्पिरेटरी या बाइफेसिक दोनों स्ट्राइडोर सुनाई दे सकता है। देन इन्वेस्टिगेशन में हम लोग एंडोस्कोपी करेंगे, लैरिंजियल एंडोस्कोपी तो पता चल जाएगा। एंड क्लिनिकल फीचर में हमें बच्चे का वीक क्राई पता चलेगा। और मैनेजमेंट में हमें एक्सिशन बस कर देना है, विथ नाइफ कर सकते हैं या लेजर से कर सकते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड लेजर, या फिर और उसके बाद लैरिंजियल कील लगा देना है ताकि एडहेशन ना हो सर्जरी के बाद, 2 वीक तक लगा के रखना है कील को। देन द फोर्थ कंडीशन इज नोन एज लैरिंजियल पैपिलोमैटोसिस। इसको हम लोग रिकरेंट रेस्पिरेटरी पैपिलोमैटोसिस भी कहते हैं। दिस इज एन एक्वायर्ड कंडीशन। ये 2 एज ग्रुप में पाया जाता है, इसलिए इसको बाई मोडल अकरेंस देखा जाता है इसका। कॉज इज ह्यूमन पैपिलोमा वायरस, इसीलिए इसका नाम लैरिंजियल पैपिलोमैटोसिस है। स्ट्रेन ज़्यादातर 11 वाला जो होता है वो मोर कॉमन है दैन 6। अडल्ट में ये सॉलिटरी दिखता है और प्री मैलिग्नेंट होता है ड्यू टू स्मोकिंग और पोस्ट रेडिएशन। ये जो दिख रहा है दिस इज जुवेनाइल लैरिंजियल पैपिलोमैटोसिस, यानी कि जुवेनाइल में दिख रहा है, इन्फेंट में दिखेगा। कॉज है कि वजाइनल डिलीवरी हुआ है, प्रोलॉन्ग सेकंड स्टेज ऑफ लेबर है, तो मदर की बर्थ केनाल से बच्चा ले लिया इसको, HPV को। तो बच्चे के ट्रू वोकल कॉर्ड में स्क्वैमोसिलियरी जंक्शन में पैपिलोमैटोसिस ग्रोथ मिलेगा, और नीजोफैरिंग्स में भी और ओरोफैरिंग्स में भी। सो मल्टीपल पैपिलोमा इन ट्रू वोकल कॉर्ड, होर्सनेस प्रेजेंट करेगा, स्ट्राइडोर प्रेजेंट करेगा बच्चा। इन्वेस्टिगेशन में हम लोग लैरिंजियल एंडोस्कोपी करेंगे, बायोप्सी करेंगे तो पता चल जाएगा। उसके बाद हमें एक्साइज करना है माइक्रो डिब्राइडर से इसको, और या फिर लेजर CO2 से भी कर सकते हैं, अब तो ऑब्सोलीट हो गया, एक्साइज ही करते हैं माइक्रो डिब्राइडर से। पोस्ट ऑपरेटिव टू अवॉइड रिकरेंस हमें क्या करना है, तो ABC से याद कर सकते हैं। अल्फा इंटरफेरॉन देंगे, ये इम्यूनोमॉड्यूलेटर है। देन बेवासीजुमैब देंगे, ये रिड्यूस करेगा एंजियोजेनेसिस को। और सीडोफोविर देंगे, एंटीवायरल है, इंट्रालीशनल इंजेक्शन के तरह से देते हैं। प्रिवेंशन में मदर को वैक्सीन दे देंगे HPV वाला। एंड ट्रेकियोस्टोमी नहीं करते हैं लैरिंजियल पैपिलोमैटोसिस में। नाउ लेट्स सी द थर्ड कंडीशन, जिसको कहते हैं सब ग्लॉटिक ऑब्स्ट्रक्शन। सो ये ग्लॉटिस के बाद जब सब ग्लॉटिस होता है वहाँ पे अगर ऑब्स्ट्रक्शन होगा तो बाईफेजिक स्ट्राइडोर सुनाई पड़ेगा। बाईफेजिक यानी इंस्पिरेशन और एक्सपीरेशन दोनों में, क्योंकि क्रिकॉइड एक कंप्लीट रिंग होता है, उसको इंस्पिरेशन एंड एक्सपीरेशन से मतलब नहीं होता है। सो नो चेंज विद पोस्चर, क्योंकि एपिग्लॉटिस इज नॉट इन्वॉल्व, नो डिस्पेजिया, ड्रूलिंग ऑफ सलाइवा, नॉर्मल स्पीच या क्राई होगा बच्चे का। अब क्या क्या कंडीशन होता है, फर्स्ट इज सब ग्लॉटिस स्टीनोसिस एंड द सेकेंड वन विल बी सब ग्लॉटिक हिमैंजियोमा। सो हम लोग सब ग्लॉटिक स्टीनोसिस देखते हैं। ये 2 तरीके का होता है। पहला इस कंजेनाइटल यानी बाय बर्थ होगा। सब ग्लॉटिक डायमीटर अगर प्री टर्म का लेस देन 3 मिलीमीटर है या फिर फुल टर्म का लेस देन इक्वल टू 4 मिलीमीटर है, देन दिस इज कंजेनाइटल सब ग्लॉटिक डायमीटर, यानी बच्चा पैदा हुआ उसके साथ ही इस तरीके से स्टीनोसिस है। और एक्वायर्ड में होता है अगर हम लोग प्रोलॉन्ग इंट्यूबेट कर दिए ना बच्चा का, तो जब इंट्यूबेशन करते हैं तो उसका जो कफ होता है वो सब ग्लॉटिस में जाकर के अटकता है, तो उसकी वजह से स्टीनोसिस हो जाता है। तो प्रोलॉन्ग इंट्यूबेशन मोस्ट कॉमन कॉज होता है एक्वायर्ड सब ग्लॉटिक स्टीनोसिस का। प्रिवेंट कैसे करेंगे, ट्रेकियोस्टोमी कर देंगे बच्चे का 2-3 वीक के बाद इंट्यूबेशन के। सो इसमें बाईफेजिक स्ट्राइडोर मिलता है। हम लोग इन्वेस्टिगेशन कैसे करेंगे, रिजिड एंडोस्कोपी यूज़ करेंगे, बेस्ट इन्वेस्टिगेशन होता है ना। मैनेजमेंट में एयर कॉटन ग्रेडिंग यूज़ करते हैं। सो इसका क्लासिफिकेशन होता है 1 2 3 4। अगर 50% ऑब्स्ट्रक्शन है तो उसको क्लासिफिकेशन को स्टेज 1 कहते हैं। उसका मैनेजमेंट कुछ नहीं करते 50% ऑब्स्ट्रक्शन तक। 51% से 70% तक अगर ऑब्स्ट्रक्शन है तो उसको ग्रेड 2 कहते हैं। उसमें हम लोग कोस्टल कार्टिलेज यानी रिब्स का कार्टिलेज जो होता है उसको ग्राफ्ट करेंगे, एंटीरियरली प्लेस करेंगे एपिग्लॉटिस के साइड में आगे की तरफ। नाउ स्टेज 3 क्या होता है, जब 99% स्टीनोसिस हो गया, 71 से 99% अगर स्टीनोसिस है देन दैट्स स्टेज 3। अगर अर्ली ग्रेड 3 है तो हम लोग वही कोस्टल कार्टिलेज एंटीरियरली प्लेस करेंगे, और लेट ग्रेड 3 है तो हम लोग ग्राफ्ट को प्लेस करेंगे एंटीरियरली एज वेल एज पोस्टीरियरली। एंड ग्रेड 4 इज नो डिटेक्टेड ल्यूमेन, तो उसमें भी हम लोग ग्राफ्ट को एंटीरियरली एज वेल एज पोस्टीरियरली प्लेस करेंगे। अगर फिर भी सिम्टम परसिस्ट करेगा तो क्रीको ट्रेकियल रिसेक्शन करना पड़ता है। नाउ जो सेकंड कंडीशन है जिसकी वजह से सब ग्लॉटिक ऑब्स्ट्रक्शन होता है दैट इज सब ग्लॉटिक हिमैंजियोमा। इसमें भी बाईफेजिक स्ट्राइडोर मिलेगा। इसमें लीजन होगा फेस में, लोकलाइज होगा, लार्ज हिमैंजियोमास मिलेगा हमें, इस तरीके से लार्ज हिमैंजियोमास देखने को मिलेगा। सीवियर रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस होगा इससे बच्चे को। लैरिंजियल एंडोस्कोपी करेंगे तो हमें इस तरीके से सब ग्लॉटिस में हिमैंजियोमा देखने को मिलेगा। हिमैंजियोमा इज बेसिकली ब्लड वेसल्स जो कि बढ़ गए हैं। सो मैनेजमेंट होगा, अगर परसिस्ट कर रहा है पोस्ट 5 ईयर तो हम लोग प्रोपेनोलोल देंगे फर्स्ट लाइन। अगर कोई रिस्पॉन्स नहीं होता है तो स्टीरॉइड का इंजेक्शन देंगे बच्चे को। अगर कोई रिस्पॉन्स नहीं होता है तो सब म्यूकोजल रिसेक्शन करेंगे लैरिंगो फिशर्स कार्बन डाइऑक्साइड लेजर के साथ। सो हम लोगों ने स्ट्राइडोर का 2 पढ़ा है, ठीक है। इंस्पिरेटरी एंड बाईफेजिक का हम लोगों ने कॉज पढ़ लिया है। लैरिंग्स के रिस्पेक्ट में हम लोग देख रहे थे, पहले हम लोगों ने सुप्राग्लॉटिस देखा, देन ग्लॉटिस देखा, देन सब ग्लॉटिस देखा। तो इंस्पिरेटरी एंड बाईफेजिक स्ट्राइडोर का कॉज देख लिया। अब हम लोग एक्सपिरेटरी स्ट्राइडोर के कुछ कॉजेस देख लेते हैं। सो अगर ट्रीकिया में कोई ऑब्स्ट्रक्शन होता है या कोई ट्यूमर है, स्टीनोसिस है, देन एक्सपिरेटरी स्ट्राइडोर सुनने में आएगा। अगर कोई फॉरेन बॉडी है इन लोअर ट्रेकिया तब आ सकता है एक्सपिरेटरी स्ट्राइडोर, यानी कि केवल सांस छोड़ने पे स्ट्राइडोर सुनाई दे रहा है। देन एक्सटर्नल कोई कंप्रेशन हो गया हो, जैसे कोई मास हो, एनलार्ज थायराइड हो, तब हमें एक्सपिरेटरी स्ट्राइडोर देखने को मिलेगा। एंड सीवियर एयरवे नैरोइंग एक्सटेंडिंग डाउनवर्ड होगा, तब हमें एक्सपिरेटरी स्ट्राइडोर देखने को मिलेगा। दैट इज ऑल। अगर ऑब्स्ट्रक्शन होता है तो हमें स्ट्रिटोर, स्ट्राइडोर एंड वीज सुनाई देता है, डिपेंडिंग अपॉन कौन सा जगह है। तो हम लोग इंस्पिरेटरी बाईफेजिक एक्सपिरेटरी से लोकलाइज कर सकते हैं कि ऑब्स्ट्रक्शन किधर पे हुआ होगा। फिर इज वेरी